आज हमारे पास इंटॉर्क आई है। इसमें जो है इंजन से बहुत गंदी आवाज़ आ रही है, तो इसी वीडियो में हम इसको कवर करने वाले। तो ये आवाज़ सुनो पहले। तो यहाँ पे देख पा रहे हो आप कितनी ज़्यादा आवाज़ कर रही है ये, जो कि इसके वन वे से आ रही है। तो हम जो इसको यहाँ पे खोल लेते हैं पहले इसके कवर को। यहाँ पे और भी चीज़ को जो है मैग्नेट को खोलना है इसके, तो चलो खोलते हैं। जो कि हमारी हमने जो है इसका मैग्नेट और सब खोलने के बाद यहाँ पे इस कवर को भी खोल दिया है। तो काफ़ी टाइम जो है इसमें क्या रहता है, इंटॉर्क की गाड़ियों में आजकल जो इसका वन वे बहुत जल्दी ख़राब हो जा रहा है। तो यहाँ पे कभी कभार क्या रहता है, जो हमारा इंटॉर्क में जो यहाँ पे इसको टाइट करने वाला नट रहता है, ये नट जो है ढीला रहता है, तब भी जो आवाज़ करता है। जैसे कि मेरे हाथ में आप देख पा रहे हो, ये जो है बहुत ज़्यादा ढीला है। कभी कभी मैकेनिक क्या करते हैं, इस नट के चक्कर में पूरा वन वे को चेंज कर देते हैं, जिसके कारण बहुत सारा खर्चा होता है। आपको मैं इसकी आवाज़ सुनाता हूँ। देखो जो हमारे पास नट है, तो यहाँ पे देख पा रहे हो ये नट जो था बहुत ढीला था और इसको आवाज़ कर रहा था। इसको जो है हम फटाफट से जो इसको टाइट कर लेते हैं और वीडियो को जो है ज़्यादा लंबी नहीं बनाते हैं। हम जो है इसको फटाफट से जो है टाइट करके इसके जो क्लिप होते हैं, यहाँ पे देख पा रहे हो जो इसकी क्लिप है, इसको सही से टाइट करके जो है हम इसको जल्दी से जल्दी इसको फिट करके आपको आवाज़ सुनाएंगे। यहाँ पे जो सारे नट है सही से फिट करने हैं। और मैकेनिक भाइयों से ये अपील है कि खाली इस नट के चक्कर में जो है किसी और का ज़्यादा खर्चा मत बैठाओ। और जो है यहाँ पे हम इसको फटाफट फिट करने के बाद जो है हम दिखाते हैं कि हमारी गाड़ी से साउंड कैसा आता है, देखते हैं। आठ वाला शुक्रिया अदा करना ही नहीं। जैसा कि यहाँ पे हमने जो है इसकी आवाज़ को जो है पूरी तरीके से बंद कर दिया है। कभी कभी जो है इस नट के कारण जो है काफ़ी आवाज़ आता है, तो इस नट से आपका बहुत खर्चा बच सकता है। इसी तरीके की वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू।